हेलो मिस्टर पीएसजी, आप कहां पर हैं? आपका बॉस का कॉल बार बार आ रहा है। कृपया आप जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। किसी ने चाहने वाला आपको दिल से याद कर रहा है। मिस्टर पीएसजी प्लीज पिकअप द कॉल। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। आप जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर पीएसजी प्लीज पिकअप द कॉल।